हाय फ्रेंड, जैसे कि काफ़ी बारिश आया था 2-4 दिन तक उस बीच में, तो हम लोग के बॉक्स कलवर्ट के पास रेन कट हो गया था। तो देख सकते हैं ग्रेडर द्वारा मिट्टी को खींच के इसमें डाल के, इसमें रोलर तो चल नहीं सकता है, जो मिट्टी भर के ग्रेडर के टायर द्वारा दाबा जा रहा है। उसके बाद हम लोग डालेंगे जीएसबी इसमें, फिर उसके बाद हम लोग डीबीएम करेंगे यहाँ पे।